ये सिरप बच्चों में एलर्जी और सांस से जुड़ी समस्याओं के लिए दी जाती है, जैसे बार बार छींक आना, नाक बहना या बंद होना, आंखों में खुजली, पानी आना, एलर्जिक खांसी। एलर्जिक अस्थमा के लक्षणों में राहत। कैसे और कब दें? यह दवा डॉक्टर की सलाह से ही दें। आमतौर पर इसे दिन में एक बार, अक्सर रात में दिया जाता है। खुराक, डोज बच्चे की उम्र और वजन के अनुसार डॉक्टर तय करते हैं। संभावित साइड इफेक्ट्स हर बच्चे में नहीं होते, लेकिन कभी-कभी नींद आना या सुस्ती, पेट दर्द, उल्टी या दस्त, सिर दर्द, मुंह सूखना, बहुत कम मामलों में चिड़चिड़ापन या व्यवहार में बदलाव।